इस वीडियो में जो टेम्पररी टैटू बनाने के लिए यूज़ की गई है ट्रिक, उसको प्लीज़ बच्चे ना दोहराएं घर पे और बड़े भी इसको केयरफुली यूज़ करें। सो नाउ आई एम स्टार्टिंग टू ड्रॉ। सिंपली आपको इस तरीके से ड्रॉ करना है, कोई भी बॉल पेन लेके। ओके, इसकी शेप अच्छे से बन चुकी है। सो आप देखो, एंजॉय करो वीडियो को। एंड तब तक मैं ड्रॉ करता हूँ, आप वीडियो को लाइक कर दो। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो। It's not a game, it's a rich thing. So now I am using red ball pen. So now I am using black gel pen. Simply आपको ऐसे फिल करके और कोई भी ब्रश से ब्लेंड कर देना है, जिससे कि स्मूथ इफेक्ट आपको मिल जाए। Now tattoo is complete. I hope आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो प्लीज़। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। बाय बाय।